साइड आ जाओ। ढीला छोड़ना, लेग्स को बिल्कुल स्ट्रेट रखना। ठीक, ढीला छोड़ो, नीचे होल्ड करनी। आप रिलैक्स, रिलैक्स रिलैक्स बिल्कुल। बहुत अच्छी। थाइस में पेन आती थी ना आपको? हाँ, ये बस बस ये। अच्छा, क्या नाम बताया था सर आपने? जावेद। जावेद। अच्छा, आप कहाँ से, श्रीनगर से आए हैं? अच्छा अच्छा, 7-8 मंथ हो गए आपको? जी सर। आपके एमआरआई में मैंने देखा लंबर में आ रही है प्रॉब्लम, लंबर डिस्क हर्निएशन भी बता रहे हैं साथ में। तो आपने पहले कहीं ट्रीटमेंट करवाया इसका? कराया था सर, उधर बख्शीनगर में कराया था सर। अच्छा, कराया था। लेकिन सोरा में भी कराया था सर। अच्छा अच्छा, कहीं बेटर रिजल्ट नहीं मिले? ठीक है, चलो अब दूसरी। L4, L5 और S1 में आपको प्रॉब्लम आ रही है, जो आपकी एमआरआई में रिपोर्ट में भी आया। आठ मंथ से परेशान हो? जी सर। लेग्स को नीचे रखो, ढीला रखो बिल्कुल। रिस्पॉन्स कैसा है? लंबे सांस लो, छोड़ो। ओ, कहाँ का वाइब्रेशन आई, कहाँ कहाँ वाइब्रेशन? वर्टिब्रास हुआ, ये हो गए आपके डिस्क एडजस्टमेंट हो गई अपनी प्रॉपर जगह में। रिलैक्स हो जाओ, लेग्स छोड़ दो नीचे, पूरी बॉडी रिलैक्स रखो। अब तो और ज़्यादा आपकी सारी जो स्पाइनल नर्व्स थी सारे यहाँ पर कंप्रेस थी, जो कि हमने अब जो कंप्रेशन था उसका निकाल दिया वो सारा, ताकि आपके नर्व्स और हिप्स तक पूरी सर्कुलेशन ब्लड की जा सके। एक ही रखना, सिंगल रखना, फिर भी ढीला रखना। कैसा फील कर रहे हो? ऐसा हिट लग रहा है कि आपकी वर्टिब्रास लंबर रीजन में हिट हो रही है? हाँ, ये आपकी बोन एडजस्टमेंट है जो हम कर रहे हैं अभी। जो आपकी L4 L5 में प्रॉब्लम आ रही थी उसको थोड़ा प्रॉपरली एडजस्ट करेंगे हम। हाँ, कोबरा। इसमें आप अपने आप भी कर सकते हो, और जैसे मैं कर रहा हूँ स्ट्रेच वैसे आप करवा भी सकते हो। ठीक है, इसके आपके पूरे लंबर रीजन में L4 L5 और S1 में इफेक्ट ज़्यादा आएगा। ये तो ज़्यादा इस तरह से तो ज़्यादा दुखता है। हाँ, ज़्यादा दुखता नहीं है, वो स्ट्रेच ज़्यादा हो रहा है। ऐसे जो आप खुद करोगे वो स्ट्रेचिंग इतनी हो नहीं पाती। नहीं सर, मैं अपने आप को ही ऐसे ही खींचता था सर। हाँ, आप अभी इसमें जैसे मैंने हाथ में पकड़ा, आप अपनी लेग्स को भी स्ट्रेच कर सकते हो इस तरह से। अभी एक मैं आपको बता, हाँ, थाइज में हुआ क्योंकि आपके नर्व सर्कुलेशन जो यहाँ से ब्लॉक हो रहे हैं वो आपके L4 L5 से ज्यादा हो रहे हैं, तो यहाँ से ये खुल रहा है।
खुलने की वजह से नर्वस सिस्टम जब खुलेगा तो आपको स्ट्रेचिंग ज्यादा होगी और ऐसे लगेगा थोड़ा पेन और स्ट्रेच ज्यादा हो रहा है। लेकिन आप ये कंटिन्यू अगर 3 टाइम्स करेंगे दिन में, 3 रेपिटेशन है, 20 रेपिटेशन करनी है, 3 सेट करने हैं आपने, ठीक है, ये वाली चीज करनी है आपने। क्या हुआ, क्या हुआ? मेरे सर ये निकल रही है आवाज। आवाजें निकल रही हैं, क्रैकलिंग साउंड्स आ रही हैं। वेरी गुड, इसी को कहते हैं कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट जो हम बोन्स की करते हैं। अब आप खड़े होकर देख सकते हो कैसी पेन आ रही है। ठीक है सर, अभी पहले से कैसा फील कर रहे हो आप? पहले से ठीक है सर। कितने % रिलीफ लग रहा है? 50% तो लग रहा है। 50% फर्क लग रहा है फर्स्ट सिटिंग में? हाँ सर। घर कहाँ बताए थे आपने? श्रीनगर में। श्रीनगर में? श्रीनगर में रहते। ठीक है, श्रीनगर से आए आप? जी सर। आपको पता कैसे लगा? यूट्यूब में? यूट्यूब से सर पता लगा। अच्छा, और आप क्या एडवाइस करेंगे कि कोई और कोई पेशेंट हो जिसको सर्वाइकल हो, डिस्क हाँ, जी प्रॉब्लम हाँ हो, सर। तो आप क्या बोलेंगे? तो मैं उनको यहाँ आने के लिए निमंत्रित करूंगा कि अच्छा। डॉक्टर साहब के पास आए तो अपना इलाज कराएंगे। ठीक है, आप सब विजिट कर सकते हैं सीके हेल्थ क्लिनिक, डॉक्टर अमन रसोत्रा, महानपुर में। कोई भी डिस्क प्रॉब्लम है, सर्वाइकल है, शैटिका नर्व पेन है, तो आप यहाँ आके जरूर विजिट करें। होपफुली जैसे सर को फर्स्ट टाइम पे 50% रिलीफ हुआ है, होपफुली आपको भी हो। शेयर एंड सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू।